हाय दोस्तों, एम मसाला मैजिक में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की रेसिपी जो ठंड के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए मैंने सबसे पहले देखिए एक मीडियम कप से 1 कप अरवा चावल लिया है। इसे हम भिगो कर रख देंगे ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो सके। और ये हमने कच्ची हल्दी, अदरक और गुड़ लिया है। इन सभी को जो है हम पहले इसका छिलका उतार कर देखिए इस तरह से छील लेंगे। उसके बाद इसे हम छोटे छोटे पीसेस में काट कर और इसे हम ग्राइंड करेंगे। देखिए इस तरह से हम इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे, पीस लेंगे। ये जो है ये एकदम महीन होना चाहिए। अगर आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है तो आप सूखी हल्दी का भी प्रयोग कर सकते हैं। और देखिए ये इस तरह से हल्दी और अदरक जो है वो अच्छी तरह से ग्राइंड हो चुका है। इसे हम अलग से बर्तन में निकाल लेंगे। दोस्तों ये ठंड के लिए रामबाण है, इसे ज़रूर खाना चाहिए। पूरे ठंड में तो 1 दिन 2 दिन के बाद इसे बनाते रहिए और खाते रहिए। अब इसमें हम थोड़ी सी पानी डालकर जो है इसके जो जार में बचे हुए हैं उसे भी हम निकाल लेंगे। देखिए ये अदरक और हल्दी का पेस्ट तैयार हो गया है। अब ये जो हमने चावल भिगो कर रखे थे उसे मैं ग्राइंड कर लूँगी। देखिए इस तरह से ये भी ग्राइंड हो चुका है। इसे भी हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे। और ये हमने कढ़ाई गर्म कर लिया है। इसमें मैं 2 बड़े चम्मच घी डालूँगी। ये जो है घर का घी है इसलिए आप लोग को थोड़ा काला लग रहा होगा। अब इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था हल्दी अदरक का उसे हम ऐड करेंगे। इसे जो है ना आपको तेल में नहीं बनाना है, रिफाइन में नहीं बनाना है। जब भी आप इसे बनाएं घी में ही बनाएं और इसमें घी की जो मात्रा है वो थोड़ा ज़्यादा लगती है, तभी ये जो है वो फ़ायदा करेगा। और इसे हम अच्छी तरह से चलाते हुए लगातार और इसे जो है पकाएंगे। देखिए इसका जो पेस्ट था वो थोड़ा पतला था, अभी गाढ़ा हो रहा है। धीरे धीरे अच्छी तरह से इसे हम भून लेंगे, जो आप लोग देख ही रहे हैं। अब इसमें जो है हम गुड़ ऐड करेंगे। जो भी हमने गुड़ आप इसे चाहे तो चीनी में बना सकते हैं, लेकिन चूँकि हम सर्दी जुकाम और ये बदन दर्द के लिए बना रहे हैं तो ये जो है ये गुड़ में ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। और गुड़ जो है वो चीनी से ज़्यादा सेहत के लिए अच्छा भी होता है। आप इसे जितना मीठा चाहे उतना अपने हिसाब से रख सकते हैं। देखिए इसका कलर देख के ही आप लोग को लग रहा होगा कितना अच्छा लग रहा है। अब इसलिए जो चावल का जो हमने पीस के रखा था उसमें हम थोड़ी सी पानी डालकर इसे चला लेंगे, क्योंकि चावल जो है वो नीचे बैठ गया है। अब इसे हम इसमें चलाते हुए जो है ऐड करेंगे। और इसमें जो है हम और भी पानी डालेंगे। पहले हम इसमें जो बचे हैं उसमें और पानी डाल के इसे हम ऐड कर लेते हैं और इसे लगातार चलाएंगे। और ये देख रहे अभी तक गाढ़ी है, इसमें हम इतना पानी ऐड करेंगे कि ये पूरी तरह से पतला दिखने लगेगा। देखिए इस तरह से लग रहा है ये पानी जैसा ही है। इसे हम बढ़िया से चलाते रहेंगे, क्योंकि इसमें हम चावल पीस कर ऐड के है ना, तो वो अगर हम लगातार नहीं चलाएंगे तो वो बैठ जाएगा। इसलिए हमें इसे लगातार चलाते रहना है। और देखिए ये धीरे धीरे गाढ़ा होना शुरू हो गया है। इसे हम लगातार चलाते हुए एकदम पकाते रहेंगे और ये जो है पूरी तरह से एकदम गाढ़ी हो जाएगी। देखिए ये लगभग तैयार हो चुका है। इसे हर 2-3 दिन पे ज़रूर बनाइए और खाइए।
और सर्दी जुकाम खांसी बदन दर्द जो भी है उससे आप दूर रहिए। ये आपको इम्यूनिटी बढ़ाने में भी आपकी मदद करेगा। ठंड के लिए ये आपके शरीर के लिए रामबाण है। हमारे घर में हम देखते आए हैं कि मेरी दादी भी बनाती थी, मम्मा भी बनाती थी और अभी तो मैं भी बनाती हूँ। हमारे घर में इसे सारे लोग ज़रूर ठंड में खाते हैं। देखिए ये अब बहुत अच्छी तरह से गाढ़ी हो चुकी है। अब इसे मैं अलग से बाउल में निकाल ले रही हूँ और इसे अब गर्मा गर्म खाइए। विश्वास कीजिए बहुत अच्छा लगता है। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए।